हेलो एंड गुड मॉर्निंग यूट्यूब। तो अभी बज रहे हैं फ़िलहाल 3:47 और अभी हम लोग प्लान कर रहे हैं, सारा सॉर्ट आउट कर रहे हैं, चीज़ें कुछ छूट ना जाए ऐसे। जैसे हेलमेट, राइडिंग जैकेट एंड राइडिंग पैंट्स तो नॉर्मल, एंड देन वी आर कैरिंग एक स्लीपिंग बैग कैरी कर रहा हूँ मैं। एक टेल बैग है, टैंक बैग है विद पावर बैंक, ट्राईपॉड, चार्जर एंड ये डे वाइज़र, सॉरी नाइट वाइज़र, रात के लिए क्लियर वाइज़र बहुत ज़रूरी होगा, पानी की बॉटल। एंड इस बार मैं ट्रैवल कर रहा हूँ गौरव जी के साथ। इनका भी यूट्यूब चैनल है ऑक्टेन जीटी के नाम से, मैं लिंक यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल। अभी टाइम हो गया है निकलने का, तो हम लोग थोड़ा फ्रेशन अप होंगे और फिर रेडी होके सामान बांधते फिर निकलते हैं। सी यू एट द रोड। तो अभी हम निकल रहे हैं, एक 390 एडवेंचर एंड 390 ड्यूक। मैंने बैग अपना पैक कर लिया है, वहाँ पे अपना बाकी सामान है। और ट्रिप मीटर मैंने सेट कर दिया 0 पे। यहाँ से सीधा जाएंगे बिलासपुर। बिलासपुर में हम लोग पहला ब्रेक लेंगे। अभी फ़िलहाल तो ज़्यादा कुछ रिकॉर्ड नहीं करूँगा बिकॉज अंधेरा रहेगा और कुछ गोप्रो में आपको पता है लो लाइट उतना अच्छा नहीं है, तो अभी रिकॉर्ड करके कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपको मिलते हैं डायरेक्ट बिलासपुर पे जब एयरपोर्ट, तब तक सुबह होगी। अभी 5 बज रहा है, अभी यहाँ से हो जाएंगे हम छू मंतर एंड देन सी यू एट बिलासपुर। बाय बाय। ABS फेलियर। इस फेलियर क्यों लिखा है? तो उस तक वो ही नहीं जा रहा है, पावर ही नहीं जा रहा है। बैटरी का इशू आ रहा है। कंटिन्यूसली शायद पावर ऑन रखे ना आप। मेरे में 12 वोल्ट है। दौड़ा के चालू करें क्या? दौड़ा के चालू करें क्या? बाहर ले लो, एक बार ढकेल के चालू कर देते हैं। वो 10 पहुंच गया ना। हेलो गाइस, आप वही सोच रहे हो कि मैं बोला था कि हम लोग 5 बजे निकलेंगे, बट अभी 5:40 हुआ, हम लोग अभी निकलने वाले हैं। एक्चुअली हो गया था ट्रेजेडी। हम जस्ट पैक करके निकलने ही वाले थे, तो मैं बैग स्टार्ट किया जैसे नॉर्मल, तो पहले दिखाया ABS फेलियर। तो ABS फेलियर क्यों आ रहा, गाड़ी चालू भी नहीं हो रही। फिर थोड़ा हम लोग रिसर्च किया तो पता चला बैटरी डाउन थी, क्योंकि मैंने जब बैग्स पैक कर रहा था, सब लगा रहा था, मैंने हेडर मार के छोड़ दिया था। तो लाइक 10-15 मिनट उसी पे था, तो उसकी वजह से बैटरी डाउन हो गया। तो लाइक 5 बजे से लेकर 5:30 बजे तक हम लोग गाड़ी भगाए, मतलब ढकेल के भगाए, लेकिन गाड़ी चालू ही नहीं हो रही थी। 5:30 बजे हम लोग सोचे कि छोड़ो, शायद ट्रिप कैंसिल करना पड़े, और मैं उनके गौरव भैया के साथ जाके मैकेनिक लेके आता। तो हम लोग वापस एक लास्ट ट्राई में आ रहे थे और बूम, और मैं लास्ट ट्राई में गाड़ी चालू हो गई। तो मैंने अभी इसको ऑन पे रख दिया है, रख कर लिया सही से। अभी बैटरी 14 दिखाया, तो अभी इसे बिल्कुल बंद नहीं करना है, इसको चलते रहने देना है। अभी यहाँ पे हम लोग रुके हैं चाय के लिए। गौरव जी को आ रही थी नींद, तो हमने सोचा कि नहीं, रुक जाते हैं, चाय वगैरह पीते फिर चलते। बिकॉज फ्रेंड्स, मैं ये बहुत मतलब सीरियसली बता रहा हूँ, अगर कभी भी नींद आए गाड़ी नहीं चलाइएगा। तुरंत रोकिए गाड़ी, पानी पीजिए, रुक के चाय पीजिए, उसके बाद ही रिज्यूम कीजिएगा अपना राइड। तो अभी हम इस जगह पे रुके हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो लाइक अभी ये जगह कोटा बोलते हैं, यहाँ से और 80 किलोमीटर है अमरकंटक। तो अभी हम बैठे हैं, थोड़ा ब्रेकफास्ट करेंगे, फ्रेशन अप होंगे, एंड देन विल रिज्यूम आवर जर्नी। आ गए गरम गरम पराठे।
खाते हैं, शुरू कीजिए, खाते हैं। कितना प्याज दिया है वो 2 पीस प्याज दिया है बहुत प्याज दिया है। तो अभी हम लोग यहाँ पे चेक पोस्ट था और हमने पास बनवा लिया अचान कुमार टाइगर रिजर्व। यहाँ से हम लोग सीधा निकल जाएंगे टू अमरकंटक। और बीच में जितने सारे बताए हो, जितने सारे ऐसे आउटपोस्ट पड़े, तो वहाँ पे वो पास दिखाने को और एंट्री करने को। मैं देख नहीं पाया इस तरह से, मैं पीछे देख रहा था। See the greenery, man. बीच में तालाब। ड्रोन होता ना तो मजा आ जाता। मैं कह रहा था ड्रोन होता ना तो मजा आ जाता है यहाँ पे। हाँ वही ना, एक तो ऐसे मोबाइल गोप्रो शॉट्स लेता हूँ या फिर मोबाइल शॉट और फोटोज लेते हैं, बहुत सही लग रहा है। हाँ। नहीं, अपने उस पर कितना टाइम है? मतलब अपने को टाइम मिला है ना, इतने टाइम पे अपने को बाहर हो जाना है। हाँ पता नहीं, देखना पड़ेगा, शाम तक रहेगा। और अभी हम 3 गेट क्रॉस कर चुके हैं, तो अभी चौथे गेट की तरफ जा रहे हैं। तो बीच में ये जगह पड़ी, देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रही है। तो सोचा कि रुक के एक शॉट लेते हैं, आपको दिखाते हैं। लोकेशन को देख के हम लोग थोड़ा सा He's enjoying। ये लोकेशन देख के हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा रुक गए, बिकॉज ये हम लोग को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा देखने में। अभी हम एक्चुअली पहाड़ के ऊपर जा रहे हैं, बिकॉज हवा हम लोग को अभी और ठंडी लगने लगी है। ऊटी रोड, गाड़ी कौन सी? एक KTM है, 2 KTM है। हाँ हाँ वापस कब आएंगे? आ जाएंगे, कल आएंगे। क्या रिटर्न कब होंगे? कल? ये कब तक खुली रहती है? ये शाम को 6 बजे तक। 6 बजे के बाद ये पूरा वहाँ तक बंद? ओके ओके। क्या बोल रहा है? नहीं ले जा रहा, ये चेक करना मुझे। स्मगल करके कुछ नहीं ले जा रहे हो? ओहो, तो बैग को बांध लो। हाँ बांधा हुआ है। यहाँ एक है, यहाँ एक है, यहाँ एक है, यहाँ एक है। अमरकंटक के लिए यहाँ से लेफ्ट। हाँ, ये यहीं पर से जो है, यहीं पर से लेफ्ट लेके सीधा अमरकंटक। कितना किलोमीटर होगा? कितना? 22 किलो। 22। तो अभी हम लास्ट चेक पॉइंट क्रॉस कर गए। अभी यहाँ से अमरकंटक और 22 किलोमीटर है। सो विल गो देयर एंड सी। अरे यहाँ पे खाना है तो
लंच कर सकते हैं, देखते हैं। ओके, ये वो फेमस धर्मू ढाबा खाना है, खा के चलते हैं। हाँ 12 तो बज ही गए, खा ही लेते। खा लेते हैं ना, धर्मू ढाबा फेमस बोल लेते हैं आप। अरे ये तो है धर्मू ढाबा। मैं तो वही बोला, धर्मू ढाबा। छाँव में लगाता हूँ इस तरफ। तो ये एक्चुअली एक फेमस ढाबा है, धर्मू ढाबा। हम लोग बात कर रहे थे इसलिए यहीं पे आने का, तो देखो लकीली है यहीं पे मिल गया हमें एकदम सही टाइम पे, भूख भी लगी थी। सो अभी हम थोड़ा लंच कर लेंगे, देन वी विल गो रिज्यूम आवर जर्नी। ओह